अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम इस वक्त मौजूद हैं बैरिया हाइट्स पर। बैरिया हाइट्स की जो लोकेशन है आउट क्लास है और पीसफुल एनवायरनमेंट है। जिन लोगों ने यहाँ पे अपार्टमेंट अपना बुक करवाया था, अब माशाल्लाह उनको अपने अपार्टमेंट की पोजीशन मिल चुकी है और वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि टावर ए और एच की पोजीशन मिल चुकी है। टावर ए की एक बहुत ही अच्छी बात ये है कि टावर ए में इस वक्त कमर्शियल ऑन है और यहाँ पे आपको किसी भी चीज़ को लेने के लिए कोई परेशानी नहीं उठानी है। हर चीज़ की शॉप अवेलेबल है। आपको अपने टावर से निकलकर कहीं बहुत दूर सफ़र नहीं करना। जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि हम बैरिया हाइट्स पे खड़े हैं। बैरिया हाइट्स इस वक्त जो गेट से आपके इसकी डिस्टेंस है वो है तकरीबन 10 से 12 मीटर। लेकिन आप बिलीव करें कि जिन लोगों को यहाँ पोजीशन मिली है और जो अपनी लाइफ को यहाँ एंजॉय कर रहे हैं, मैं कहती हूँ बहुत ही शानदार मौका है आपके लिए। अगर आप रेंट पर लेना चाहें तो रेंट के ऑप्शन भी मौजूद हैं और अगर आप अपना ख़रीदना चाहें तो यहाँ पे 1150 स्क्वायर फुट का साइज़ है, जो कि एक छोटी फैमिली के लिए बहुत ही अच्छा और सफिशिएंट साइज़ है। इसमें हर तरह की सहूलत मौजूद है। आपको किसी भी चीज़ के लिए कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी। जैसे कि कराची में बहुत सारी चीज़ों में आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। अगर आप कहीं रहते हैं, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, लेकिन यहाँ तमाम तर सहूलतें मौजूद हैं। अगर आपको अपना अपार्टमेंट सेल करना हो या यहाँ पर लेना हो तो मुझसे और मेरी टीम से आप रब्ता कर सकते हैं।